ओके, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स. 11 स्टूडेंट जॉइन अगेन. वी विल टेक सम टाइम, अनदर 2-3 मिनट्स वी विल टेक, एंड आफ्टरवर्ड्स वी विल स्टार्ट टुडेज लेक्चर. सो मीनवाइल व्हाट डू यू डू, लास्ट टाइम आई हैव गिवन वन थिंग फॉर रिजोल्यूशन. रिजोल्यूशन जो मैंने बताया था, वो रिजोल्यूशन का पेज देख लीजिए एक बार. रिजोल्यूशन जो मैंने प्रोसेस बताया था ना, वो रिजोल्यूशन एक बार खाली चेक कर लीजिए कि हाउ आई डिड द रिजोल्यूशन. Because today I'm going to solve one problem on that. Today I'm going to take a problem numerical on that. So please try to check that कि how I did the resolution. Resolution मतलब एक कोई भी inclined force होगा ना, तो उसका horizontal है vertical force निकालना, उसको ही हम resolution बोलते हैं. And मैंने last time ये भी बताया था, horizontal component we are going to take cos. तो मैंने लिखने के लिए भी कहा था कि हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इज अ कॉस एंड वर्टिकल कंपोनेंट इज अ साइन. हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इज अ कॉस एंड वर्टिकल कंपोनेंट इज अ साइन थीटा और अ कॉस थीटा. साइन एंड कॉस थीटा, दिस थिंग ऑलरेडी आई हैव मेंशन टू यू. नाउ इन टुडेज लेक्चर वी आर गोइंग टू टेक वन न्यूमेरिकल, हाउ टू सॉल्व द न्यूमेरिकल. एक न्यूमेरिकल भी हमने सॉल्व किया था लास्ट टाइम. वी डिड अ समेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स एंड समेशन ऑफ एफ ऑफ वाई, एंड रिजल्टेंट ऑल्सो वी हैव आई सेड दैट हाउ टू फाइंड आउट द रिजल्टेंट. मैंने ये भी बताया था कि रिजल्टेंट कैसे फाइंड आउट करना है. ओके, नाउ व्हाट वील डू टुडे आल्सो वील टेक अनदर वन न्यूमेरिकल एंड वील कंप्लीट दैट न्यूमेरिकल इन दिस लेक्चर. Same type of any numerical we will take, because from last 3 days I have not taken lecture, so that for revision purpose just I am taking this. Okay, this is the numerical. Today's numerical is this. So I have given 6 forces to you. First force is a 20 newton. Second force is a 5 newton, 15 newton. So this is a 15 newton, 10 newton, 40 newton, 10 newton, and 30 newton. So 6 forces. I have just checked anti-clockwise. No issue. Okay. Each force has made some angle. 15 newton has made angle with vertical 20 degree. 10 newton has made angle with horizontal 20 degree. 40 newton has made angle with horizontal 45 degree. 30 newton has made with horizontal line 30 degree angle. Now before starting this numerical, just we'll cross check that. Suppose that this is the one force is there. Suppose that this is a one force. This is a vertical line. This is a horizontal reference line. And somebody, if suppose that have a given angle with a vertical line, 20 degree. If angle has a given with a vertical 20 degree, same problem we'll take here. 15 newton, same we will take here. 15 newton, 20 degree angle has made. Now previously one statement I have made that. 15 न्यूटन का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट 15 न्यूटन का हॉरिजॉन्टल क्या होगा, कॉस, एंड वर्टिकल कंपोनेंट क्या होगा, साइन.
Am I right or wrong? Horizontal component cos and vertical component sin मैंने बताया था, लेकिन एक problem देख लीजिएगा. Previously I have given the angle with this. तभी ये जाके ट्रायंगल बनाया ना, तभी जाके ये ट्रायंगल बना. बट इन दिस केस, इस प्रॉब्लम में उन्होंने एंगल 20 डिग्री विथ वर्टिकल दिया है. दे हैव गिवन एंगल 20 डिग्री विथ वर्टिकल. एंड इफ आई डिड द सेम प्रोसीजर, इसके इस जैसे सेम प्रोसीजर किया, फर्स्ट वर्टिकल एंड देन हॉरिजॉन्टल हमने किया, तो ये ट्रायंगल नहीं कंसीडर, ये ट्रायंगल कंसीडर किया तो क्या हो जाता है देख लीजिएगा. एक्स एंड वाई. Now what will be the horizontal component if the angle he has given with vertical? जब angle vertical से दिया होता हो दिया होगा तो मैंने same procedure किया कि flow should be in this way. Flow should be in this way. First I have drawn vertical line, then I have drawn horizontal line. Same procedure I did here because angle they have given with a vertical. Now you tell me that what will be the horizontal component of this or how much will be the horizontal component? Same thing. Sine 20 is equal to x divided by 15 and x is equal to 15 sin 20. But I have said that the horizontal component is a cos. I have given in previously I have said that or you have written this also. आपने ये शायद लिखा भी है horizontal component cos है एंड वर्टिकल कंपोनेंट साइन है. लेकिन जब मैं वर्टिकल से एंगल लेता हूं, जब मैं वर्टिकल से एंगल लेता हूं, सो कॉस 20 इज इक्वल टू, यू कैन से इट इज y बाय 15 एंड y कंपोनेंट इज गोइंग टू कम 15 cos 20 cos 20 एंड x कंपोनेंट इज 15 sin 20 x कंपोनेंट इज 15. सो आपको ये याद में रखना चाहिए, जब हम वर्टिकल से एंगल लेते हैं तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट साइन आता है एंड वर्टिकल कंपोनेंट कॉस आता है. इसलिए हमेशा रिमेंबर वन थिंग, यू डोंट टेक एंगल ऑफ एनी इंक्लाइंड फोर्स. डोंट टेक एनी इंक्लाइंड फोर्स एंगल विथ अ वर्टिकल, यू टेक एंगल विथ हॉरिजॉन्टल ओनली. सो इफ इट इज अ 20 डिग्री, इफ दिस इज अ 20 डिग्री, हाउ मच विल बी दिस? 90 - 20 = 70. This complete is a 90 degree, so 70 degree angle will be here. Am I right? So then and then your horizontal component will be cos and vertical component will be sin. Then and then your horizontal component will be a cos and vertical component is a sin. Clear? Again, I am repeating this. When they are going to give angle with a vertical, convert this angle into horizontal. They have given angle with vertical here. Convert it into the horizontal angle. Our line से horizontal line से किया हुआ है angle हमको consider करना पड़ेगा. तब ही जाके cos component horizontal आएगा and sin component vertical आएगा. Simplest step. No logic behind this. Okay. Now we will do the resolution of this. इस problem का हम resolution करेंगे. हमको पता है. Clear. Yes. Clear दिसत नहीं. Clear दिसत नहीं. दिसते रे माया कर तर दिसते की. आजुन कुणाल काय सेम प्रॉब्लेम आहे का? नहीं सर, ब्लर दिसते. नो सर, ब्लर दिसते थोड़ा. ब्लर दिसते का? बर कुठले आहे? एकदा कुठले सांगा बर कुठला बर दिसते म्हणजे मला त्याच्यावर नाही. कारण सेम टू सेम प्रोसिजर डेली मी जे करतोय तेच करतोय तसं. तुम्हाला 15 न्यूटन ते 10 न्यूटन ते फोर्सेस दिसतेत ना? हां सर दिसते. मग ब्लर काय दिसते मला सांगा ना. सगळं ब्लर दिसते. सगळंच ब्लर. तर एवढा काय फरक नाही दिसत, पण थोडं वाटतंय सर. लय नाही दिसते तरी पण सर. बरं असू द्या. तुम्ही काय करा, ते अँगल जे दिसतेत ना ते तुमच्या पद्धतीने अँगल घ्या, काही प्रॉब्लेम नाही. जिथं जिथं ब्लर दिसते तिथं मला विचारा की सर हा अँगल किती आहे. आता इथे एक 30 न्यूटन फोर्स आहे, चुकून इरेज झाला असेल. ब्लर म्हणजे असं मोठं येतो मग. ओके
ओके फक्त एवढं कुठेतरी लिहून ठेवा. यू कॅन राईट इट डाऊन दिस समवेअर की व्हेन वी आर गोइंग टू टेक अँगल विथ हॉरिझॉन्टल, व्हेन वी आर गोइंग टू टेक अँगल विथ हॉरिझॉन्टल. राईट इट डाऊन दिस, आपको ये लिखना चाहिए ताकि आपका मीन्स डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा. इधर व्हेन वी आर गोइंग टू टेक अँगल विथ हॉरिझॉन्टल देन अँड देन, व्हेन वी आर गोइंग टू कन्सिडर अँगल विथ हॉरिझॉन्टल देन अँड देन ओनली हॉरिझॉन्टल कंपोनंट विल बी कॉस अँड व्हर्टिकल कंपोनंट इज अ साइन. हॉरिझॉन्टल कंपोनंट इज अ कॉस अँड व्हर्टिकल कंपोनंट इज अ साइन. क्लियर? नाउ विथ द सेम प्रोसिजर विल फॉलो. एंगल इज अ 20 डिग्री, दिस एंगल विल बिकम नाउ 70 डिग्री. तो मैंने बताया है कि दिस इज अ ट्रायंगल, सो ऐसा ट्रायंगल इधर ड्रॉ करने की जरूरत नहीं. आप क्या करो कि ऐसी डॉटेड लाइन ड्रॉ करो, इसको बीच में ले लो एंड आउटवर्ड एरोज, ये तीनों एरोज आउटवर्ड होनी चाहिए. दिस इज अ डॉटेड लाइन, मैंने डॉटेड लाइन ड्रॉ की है, ब्लर नहीं है, ये मैंने डॉटेड लाइन ड्रॉ की है, डॉटेड. हाँ 15 की, 10 10 newton. Okay. Now the condition should be that when you are doing a resolution, ये देख लीजिए, ये line and ये line same है, ये line and ये line same है, direction same है. हमको direction से मतलब है, ये देख लीजिए, ये direction, ये direction, ये direction, ये direction. So triangle निकालने की जरूरत नहीं, अच्छे दिखने के लिए हम ये इधर draw कर रहे हैं वैसे, उसका कोई issue नहीं है. All arrow, ये arrow किधर है, उस arrow is outward, so this should be outward. This arrow is outward, this should be outward. Clear? Now you tell me that 15, how, what will be this component? 15, horizontal component is a cos, 15 cos 70. Again you check a symbol, this direction positive, this direction positive, this direction negative, this direction negative. Clear? So 15 cos 70 and this will be 15 sin 70. 15 cos 70 and 15 sin 70. I did the resolution of 15 newton. 15 newton ka resolution maine abhi kar diya. Similarly, you do the resolution of 20 degree. 20 degree ka bhi nikal lijiye. 20 degree angle made with horizontal. Horizontal se angle hai. So I will erase this and I will show here this. Dekh lijiye. Aapko maine symbol already bataya hai. So it is a 10 newton. So this moving in this direction towards left it is moving. So it is a minus 10 cos 20. Minus 10 cos 20. And this is moving in upward direction. So it is 10 sin 20. 10 sin 20. Okay. Now this angle is a 45, you know. I have erased this. This angle is a 45 degree. So 40 minus 40 horizontal angle cos 45 and vertical again it is minus moving in a downward direction minus 40 sin 45. Clear? 30 newton ke bare mein bhi waisa hi sochna padega. Angle made with horizontal. So horizontal component is a cos, vertical component is a sin. 30 sin 30, it is a negative, and this is again positive 30 cos 30. 30 cos 30. In this way, I did the resolution of all the forces. Jitne bhi forces hai, uska sabhi ko
आइदर हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल पे मैंने कन्वर्ट कर दिया है, और हमारा टारगेट ये है सभी को इकट्ठा लाना, ये हमारा टारगेट था, हॉरिजॉन्टल में कन्वर्ट करना और सभी को वर्टिकल में कन्वर्ट करना। वो तो प्रोसेस हमने कंप्लीट की है, उसी को ही हम रिजोल्यूशन ऐसा बोलते हैं। सो दिस इज अ रिजोल्यूशन पार्ट वी हैव कंप्लीटेड, नाउ वी आर डूइंग अ कंपोजिशन। कंपोजिशन मतलब इकट्ठा करके रिजल्टेंट फाइंड आउट करना, रिजोल्यूशन मीन्स इकट्ठा करके उसका रिजल्टेंट फाइंड आउट करना। सो हाउ वी आर गोइंग टू डू दिस, वी आर डूइंग अलजेब्रिक समेशन, वी आर डूइंग अलजेब्रिक समेशन, समेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स। ऑल दी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस, जो भी फोर्सेस हॉरिजॉन्टल है उसको हम उसका अलजेब्रिक समेशन करेंगे। पॉजिटिव होगी तो पॉजिटिव ले लेंगे, निगेटिव होगा तो निगेटिव ले लेंगे, पॉजिटिव होंगे तो पॉजिटिव ले लेंगे, निगेटिव होंगे तो निगेटिव ले लेंगे। सो यू डू दिस कैलकुलेशन नाउ, सभी हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को ले लीजिए। पहले हम स्टार्ट इधर से करते हैं और एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं। सो 20 न्यूटन इज अ पॉजिटिव, सो आई विल राइट 20। सेकंड फोर्स इज 15 cos 70, दिस इज ऑल्सो पॉजिटिव, प्लस 15 cos 70, 15 cos 70. Second force we have completed. Now move towards the third force, minus 10. I will write here, minus 10 cos 20. Fourth one, minus 40 cos 45. Minus 40 cos 45. Fourth force. And last force is a plus 30. I will write here plus 30 cos 30. So do the algebraic summation. Kitna value aata hai mere ko bata dijiyega. Do the algebraic summation. आपके पास कैलकुलेटर है, कैलकुलेटर से ही आपको निकालना है। यू डोंट यूज cos 20 इज 1/2 और 1/3 ऐसा कुछ तो होगा तो उससे मत निकाल लीजिए। 13.42 कितने बोला तुम्हें? हाँ 13.42 पॉजिटिव ना? हाँ ओके 13.42 न्यूटन, 13.42 न्यूटन। Now similarly you require to do summation of f of y is equal to 0. All horizontal forces you are required to write now. 20 newton completely horizontal hai, we will not consider this. Idhar dekh lijiye 15. 15 sin 70 positive. 15 sin 70. Then 10 sin 20, again it is positive. 10 sin 20, second vertical force. Now third vertical force, vertical line ये है, minus है. Minus 40 sin 45. Minus 40 sin 45. Minus 40 sin 45. Next one is a 10 newton. See here, 10 newton is moving in downward direction, so it is again negative minus 10. And last force it is left now, minus 30 sin 30. Minus 30 sin 30. So five forces are there. Again do algebraic summation. -35.76 न्यूटन। नाउ प्लीज क्रॉस चेक दिस आंसर, -35.76 न्यूटन। Clear? Oh. Any doubt related to this?
If anyone is having a doubt related to this, please let me know now itself, because afterwards it is quite complicated to explain each and everything related to the this resolution part. Okay. Now last time also we have completed this this up to this much. अभी इसको मेरे को पता चल गया है कि ये सभी जो फोर्सेस है उसका हॉरिजॉन्टल कंट्रीब्यूशन 13.42 है एंड वर्टिकल कंट्रीब्यूशन -35.76 है. इसलिए अभी मेरे को इस डायग्राम की अभी जरूरत नहीं है, इस डायग्राम की अभी मेरे को जरूरत नहीं है. सो आई विल इरेज दिस. नाउ यू हैव रिक्वायर्ड टू ड्रॉ द नेक्स्ट डायग्राम. समेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स पॉजिटिव है, समेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स पॉजिटिव है, सो डायरेक्शन शुड बी हॉरिजॉन्टल 13.42 न्यूटन. एम आई राइट? दिस इज अ हॉरिजॉन्टल फोर्स. एंड समेशन एफ ऑफ वाई निगेटिव है, सो निगेटिव विल बी इन दिस वे, सी हियर, -35.76 न्यूटन. कोई डाउट इसमें? Are you understanding now? Now instead of drawing this here, you can draw this, because afterwards we are required to draw the resultant. So 13.42 newton. मैं इधर draw करने की जगह हमको पता है summation f of x and summation of f of y का theoretical component का क्या होना चाहिए? एक process flow होना चाहिए, flow. आप देख लीजिए कोई भी force होगा तो हमने उसको flow किया था horizontal and vertical. Am I right or not? हमने फ्लो किया था. तो इसी तरह से हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट एंड वर्टिकल कंपोनेंट एंड द रिजल्टेंट विल बी इन दिस वे, रिजल्टेंट विल बी इन दिस वे. सो दिस इज योर रिजल्टेंट जो हमको फाइंड आउट करना है. सो ड्रॉ दिस डायग्राम. 13.42 35.676 न्यूटन, 35.76 न्यूटन एंड दिस इज अ रिजल्टेंट. कोई डाउट? हॉरिजॉन्टल पहले, बाद में वर्टिकल एंड देन द जॉइनिंग पॉइंट एंड दिस इज योर थीटा, रिजल्टेंट का एंगल. सो हाउ टू फाइंड आउट दिस रिजल्टेंट नाउ? सो आर इज इक्वल टू पाइथागोरस रूट समेशन ऑफ एफ ऑफ एक्स स्क्वेयर प्लस रूट समेशन ऑफ एफ ऑफ वाई स्क्वेयर. मैंने माइनस साइन इधर नहीं लिखा है, द रीजन इट इज रिप्रेजेंटेड बाय डायरेक्शन. माइनस इधर नहीं लिखा है, उसका रीजन है कि मैंने निगेटिव साइन रिप्रेजेंट और इंडिकेट्स द डायरेक्शन, सो दैट आई हैव डायरेक्टली ड्रॉ द डायरेक्टली शोन हियर एरो. Remember this. So I will not take negative sign here. So write it down. 13.42 square plus 35.76 square किया तो इसका resultant कितना आता है देख लीजिएगा. 38.19 newton. Okay. 19. Okay. Cross check this answer. Everyone should require to cross check this answer. 38.19 newton. This is the resultant. ये resultant इसका है, ये जो value हमने find out किया है इसकी है. ये value इधर put कर लीजिएगा, ये value इधर put कर लीजिएगा, root उसका root निकाल लीजिएगा calculator से. So you are going to get the resultant here. Now still we have not find out theta. So how to find out theta? So we know that tan theta is equal to cos theta divided by sorry 35.76 divided by 13.42. Am I right? 2.66. हाँ, समोरची बाजू भागिले लगतची बाजू. So find out this now. 2.66 theta theta काढायचा, tan inverse करावा लागेल.
हॅलो, हा बोला, कोण बोलतोय? ते आर ची व्हॅल्यू किती? आर ची व्हॅल्यू 38.19 आहे. हॅलो सर, सर थीटा इज 13.81 है ना. अगेन इफ दोज आर नॉट गोइंग टू विजिबल दिस 38.19 न्यूटन. क्लियर? एंड थीटा इज इक्वल टू टैन थीटा इज इक्वल टू 35.76 डिवाइडेड बाय 13.42. सो थीटा इज इक्वल टू टैन इनवर्स 2.66. टैन इनवर्स ये फंक्शनैलिटी आपके मोबाइल आपके लैपटॉप में सॉरी आपके कैलकुलेटर में है. शिफ्ट टेन डाल दो. शिफ्ट टेन टेन 59.39. सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड दिस न्यूमेरिकल. इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड आवर न्यूमेरिकल. नाउ इफ एनीबडी इज हैविंग एनी क्वेश्चन एनी डाउट रिलेटेड टू दिस प्लीज लेट मी नो नाउ इटसेल्फ बिकॉज afterwards explanation बहुत difficult जाएगा. ठीक है. हेलो सर, 69.39. रिजोल्यूशन के बारे में पता होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि हर एक प्रॉब्लम चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2 एंड चैप्टर नंबर 3, दिस थ्री चैप्टर्स आर टोटली रिलेटेड टू दिस रिजोल्यूशन. सर रिझोल्यूशन एकदा सांगा ना, रिपीट करायचं म्हणजे रिझोल्यूशन मतलब काय? रिपीट करू सांगा मी तुम्हाला, अजून एकदा रिपीट करतो काय समजलं नाही. सर साइन कॉस आपण कशा कसं रिझॉल्व करतो ते एकदा आणखी एकदा एक्सप्लेन करा. बरोबर, हे प्रॉब्लेम सगळ्यांनी व्यवस्थित लिहून घेतलंय. हॅव यू कंप्लीटेड दिस प्रॉब्लेम? यस सर. ओके, अगेन आय रिपीट दिस. अगेन आय रिपीट द ट्रिग्नॉमेट्री. आय विल रिपीट ट्रिग्नॉमेट्री. साइन कॉस ह्या तर गोष्टी तुम्हाला माहीतच आहेत, पण रिपीट आय विल रिपीट दिस. ट्रायंगल के बारे में जो ट्रिग्नोमेट्री है वो तो आपको पता ही है. व्हाट इज अ साइन थीटा? सपोज दिस इज एक्स, दिस इज अ वाय एंड दिस इज आर. व्हाट इज अ कॉस थीटा? cos theta is equal to lagatchi baju adjacent side upon hypotenuse r. Am I right? Then what is the sin? y upon r. y upon r, correct. Sin theta is equal to front side divided by hypotenuse, correct. y upon r. Abhi mere ko bata dijiyega. अभी इस आर को मैंने फोर्स बता दिया, इसको मैंने फोर्स बता दिया और आर की वैल्यू 10 हो गई. सपोज दैट एंड थीटा की जगह मैंने आपको 20 डिग्री दे दिया एंड ये जो रिजल्टेंट है अभी आप ये स्टेट गए ना, इधर से इधर स्टेट गए. आपको क्या बोला कि आप एक आइदर हॉरिजॉन्टल एक बार जा सकते हैं या वर्टिकल एक बार जा सकते हैं. आप ऐसे पाथ फॉलो करके गए. Am I right or wrong? Now, can I find out the value of x and y now? मैं x and y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकता हूं क्या? नहीं. सेम थिंग इज देयर. ट्रायंगल का जो रूल है हमने क्या किया, मेरे को सिंप्लिसिटी करना है क्योंकि फोर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी, उसको दिशा है. फोर्स इज अ वेक्टर क्वांटिटी, उसको डिरेक्शन है.
So that direction I have converted into horizontal component and one component is a vertical component. उसको मैंने स्प्लिट किया. Now you can check it. I can make a triangle here. आपको खाली ट्रायंगल बनाना है. Am I right? So if suppose that this is a 10, this will be and this is a 20. So this will be a 10 cos 20. Horizontal component check कर लीजिए. X r cos theta है ना? And y r sin theta. Am I right? X is equal to इधर देख लीजिए 10 cos 20 एंड वर्टिकल कंपोनेंट y 10 sin 20. मैंने कुछ भी नहीं किया है. आई हैव नॉट डिड अ सिंगल डिफरेंट थिंग इन माय लेक्चर. और ऐसा मैंने कोई इनोवेशन काम नहीं किया, इनोवेटिव काम नहीं किया है जिसके बारे में आप सोच के भी डिफिकल्टी ले आएगी. तो मैंने बहुत सिंप्लिसिटी किया. सिंप्लिसिटी क्या किया, जो भी फोर्स है उसको ट्रायंगल में कन्वर्ट कर दिया. एंड ट्रिग्नोमेट्री की जो भी रूल्स है वो ट्रिग्नोमेट्री के रूल्स मैंने इधर यूज कर लिए. आई हैव नॉट डिड अ स्पेशल थिंग इन दिस इंजीनियरिंग मैकेनिक. हम कोई ऐसा अलग काम नहीं कर रहे इधर. जो भी फोर्स है उसको हमने ट्रायंगल में कन्वर्ट कर दिया और उसका जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वो कॉस हो गया और उसका जो वर्टिकल कंपोनेंट है वो साइन हो गया. क्लियर? एनी डाउट? अभी मैं ये रिप्रेजेंट करते वक्त मैंने ऐसा रिप्रेजेंट कर लिया इसको. इसमें आपको कोई दिक्कत है क्या? देख लीजिएगा मैंने क्या किया, ऐसा इसको ड्रॉ किया. ये जरा दिखने में अच्छा नहीं लग रहा था मेरे को तो मैंने ऐसा लिख लिया. और इफ यू वांट टू ड्रॉ इन दैट प्रीवियस वे, इस तरीके से आपको ड्रॉ करना चाहिए तो आपको कोई रोक नहीं सकता. यू कैन डायरेक्टली यू कैन शो दिस वे और दिस वे, इट डजंट मैटर फॉर अस. हमको कोई दिक्कत नहीं है. एक्चुअली ये जो फोर्स है ना, ये फोर्स रिप्रेजेंटेशन है. एक्चुअली इधर एक्ट हो रहा है वो. ये एरो आप किधर भी कितना भी दूर लेके जाओ उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा. इस फोर्स का एक्चुअली एग्जिस्टेंस इधर ही है. दिस इज आवर रिप्रेजेंटेशन. इस फोर्स का इधर ये है, एक्ट इधर हो रहा है. ये फोर्स इधर एक्ट हो रहा है. ये एरोज आर जस्ट फॉर आवर रेफरेंस. ये एरो मैं इधर ऐसा नहीं ड्रॉ कर सकता हूँ ना, छोटा इतना भी. देख लीजिए इतना फोर्स मैंने ऐसा ड्रॉ कर सकता हूँ क्या? नहीं इधर ड्रॉ कर सकता हूँ. सो आई हैव ड्रॉन दिस लाइन, बिग लाइन आई हैव ड्रॉन हियर. एंड देन फॉर आवर अंडरस्टैंडिंग पर्पज, बिकॉज मैंने कुछ मिस्टेक नहीं होनी चाहिए इसलिए मैंने ये एरोज दिखाए. आपने एरोज नहीं निकाले तो भी चलेगा क्योंकि हमें पता है हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कॉस रहता है, वर्टिकल कंपोनेंट साइन रहता है. मैं देख के बता सकता हूँ कि 10 cos 20 एंड 10 sin 20. मेरे को लिखने की भी जरूरत नहीं है, एरो निकालने की भी मेरे को बाद में जरूरत नहीं पड़ेगी. मैं क्यों एरो निकालूं? क्योंकि मेरे को पता है ना ये 10 न्यूटन है, 10 का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट cos है, वर्टिकल कंपोनेंट sin है. ये इधर मूव हो रहा है सो ऑब्वियसली हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट cos है, वर्टिकल कंपोनेंट sin है. इसका पॉजिटिव है, पॉजिटिव है. Am I right? So it is not required to show also. Clear? आपको दिखाने की भी जरूरत नहीं है. अभी तो समझ में आ गया? Yes, sir. हाँ, तो इसी तरीके से रिजोल्यूशन का पार्ट रहता है. सो टुमारो ऑनवर्ड्स अगेन वी विल टेक 3-4 प्रॉब्लम्स व्हिच आर क्वाइट डिफरेंट देन दिस. आफ्टर दैट वी विल टेक अ मूवमेंट एंड वी विल कंप्लीट दिस चैप्टर, बिकॉज मूवमेंट होने के बाद इस चैप्टर में कुछ है ही नहीं है. खाली इस चैप्टर में जो इम्पोर्टेंस है वो खाली एक ही बात है, रिजोल्यूशन आपको करना आना चाहिए. आपको रिजोल्यूशन करना आना चाहिए, इतना ही खाली इंपॉर्टेंट बात है. बाकी सब इधर जो भी पार्ट है वो बहुत बहुत सिंपल है. अगेन एनीवन इज हैविंग एनी क्वेश्चन, एनी डाउट रिलेटेड टू दिस? हेलो सर. हाँ बोलिए. हाँ सर, ट्रायंगल सर ड्रॉ करताना कंपल्सरी हॉरिजॉन्टल आधी का वर्टिकल केल्यावर येत नाही का? आधी वर्टिकल पुन्हा म्हणजे चालतं की? ते सुद्धा चालतं या, पण ते कसं आहे माहितीये का, सगळ्याची एक युनिफॉर्मिटी राहायला पाहिजे की हॉरिझॉन्टल कंपोनंट कॉस, वर्टिकल कंपोनंट साइन. जर तुम्ही त्याचं वर्टिकल से अँगल घेतला तर वर्टिकल कंपोनंट कॉस झाला, हॉरिझॉन्टल कंपोनंट साइन झाला, आन्सर दोघांचं सेमच येणार. कळालं का? इकडं कॉस 70 आहे, तिकडं कॉस 20 आहे.
आंसर दोन्हीचं सेमच येणार, पण कसं आहे माहितीये का, आपल्यामध्ये एक युनिफॉर्मिटी दिसली पाहिजे की बाबा कसं आहे की कॉस हॉरिझॉन्टल आहे व्हर्टिकल साईन आहे, म्हणजे चुकून एखाद्या वेळेस आपल्याकडून जर लिखाणामध्ये चूक झाली तर आपल्याला ते जाणवावं की आपण हॉरिझॉन्टल कॉस घ्यायला पाहिजे होता, कळलं? म्हणजे युनिफॉर्मिसिटी आपल्यासाठी करायला लागलो, त्याच्या मागे दुसरं काय कारण नाही. अगेन एनी क्वेश्चन? अगेन एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस? हॅलो सर. हा हा बोला की. हा सर, याच्याशी रिलेटेड नाही. हा बोलगी बोलगी सर. ते तुम्हाला शुभेच्छा द्यायच्या होत्या. नको नको, शुभेच्छा वर्गात द्यायच्या नसतात. हा मी पर्सनली फोन करतो. तुमचा फोन पण लागत नव्हता का त्या दिवशी केल्यावर सर? नाही नाही त्या दिवशी नाही लावतो. ओके, वी विल स्टॉप हिअर टुडे. ओनली 2 मिनिट्स लेफ्ट नाव. वी विल स्टॉप हिअर अँड वी विल सी, वी विल टेक टुमारो 2 लेक्चर्स. आय एम गोइंग टू टेक टुमारो बिकॉज आय हॅव नॉट कंडक्टेड 2 लेक्चर्स इन लास्ट 2 डेज. सो डेफिनेटली आय एम गोइंग टू टेक 2 लेक्चर्स टुमारो and we'll complete another 3-4 problems in tomorrow's lecture. Okay, thank you.